हाय एवरीवन, आई एम मधु। मैं आ गई हूँ अपने दूसरे घर में, आई मीन जहाँ हम रेंट में रहते हैं। ये मेरा अपने घर का फर्स्ट लंच बनाने वाली हूँ। तो आज लंच में सब्ज़ी मैं एक्चुअली बनाने वाली हूँ बरबट्टी। कुछ था नहीं, लाते वक्त हमने यही लेके आए थे साथ। तो घर में क्या होता है ना, जब आप घर छोड़ के जाते हो तो सारी चीज़ों को ना ख़त्म करके जाना पड़ता है, फ्रिज को खाली करके जाना पड़ता है, वरना सारी चीज़ें जब तक आओगे ना सड़ जाती है, सब फेंकना पड़ता है या तो स्मेल आते रहते हैं पूरे फ्रिज से। तो हम पूरा ख़त्म करके जाते हैं।